everyone, this is me ईमान अली खावर। वेलकम टू न्यू फ्रेंड ब्लॉग। तो गाइस मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और तो आप सब भी ठीक होंगे और हम बिल्कुल ठीक ठाक फिट फाट है। मेरी कैट्स भी फिट फाट है। ये देखिए कैसे खेल रहे हैं आप इसमें। ये ओरियो है कि स्कार है कि मोटा भाई है, कौन हो आप? ओह ओह जंप चेक करें गाइस, इसके जंप चेक करें। कौन है ये भाई? ये तो मोटा भाई है हमारा और ये है स्कार। स्कार भी फुल गुस्से में है, ये देख के। लेकिन नहीं, ये मारती नहीं है, ये प्यार करती है अपने बहन भाइयों से और मोटा भाई भी, ठीक है। तो ये लोग अभी खेल रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं फुल। ये वगैरह तो खेल रहे हैं। तो बाहर मौसम बहुत अच्छा हुआ है, मैं आपको अभी बाहर दिखाती हूँ। पहले हम स्कार्फ ले लें सर पे, ठीक है। जाहिर सी बात है, बाहर आदमी वगैरह होते हैं तो स्कार्फ चलिए खास तौर पे। और शिप्पू देखिए पहले ही आ गया। शिप्पू नो बेबी, आप चलें अंदर, चलें, लेट्स गो। ओहो गुस्सा कर रहा है भाई, वो कह रहे मैंने भी बाहर जाना है, लेकिन हमने बाहर नहीं जाना है, ठीक है ना। समझा करिए आप बात। क्यों नहीं समझते आप बात? शिपू क्या हो गया है आपको? आपने बाहर नहीं जाना बेटा, नो बाहर नहीं जाते। इसने मेरा भी रास्ता रोक गया, खुद तो जा नहीं रहा, अब मेरा रास्ता रोक दिया। इसने कह रहा तुमने भी नहीं जाना, मैंने भी नहीं जाना। क्यों नहीं जाना आपने? नहीं जाना आपने? नहीं जाना बेटा, मुझे जाने दो यार प्लीज शिपू, प्लीज आई रिक्वेस्ट यू, प्लीज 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 ना प्लीज। ओहो वो आई गाइस, देखिए खुद थोड़ा सा खुल गया, लेकिन ये भाग ना जाए तो इसलिए मैंने इसे यहीं पर रखा हुआ है। तो गाइस अब ये अंदर लेके जा रही है साइमा। से जल्दी ले जाओ यार, ये तंग बहुत कर रहा है, ये बाहर जाने के लिए जिद कर रहा है। चलो साइमा अंदर ले गई है और अब हम बाहर जाते हैं। देखिए माशाल्लाह से कितनी प्यारी आवाज़ चल रही है। तो ओह माय गॉडनेस, देखिए बाहर कितना प्यारा माशाल्लाह से कितना प्रीटी मौसम हो रहा है। वाओ वंडरफुल गाइस, ये देखें कितना प्यारा मौसम हो रहा है बाहर का। दिल कर रहा है 2 मिनट बाहर खड़े हो जाते हैं, ठीक है। थोड़ा सा दिल घबरा रहा था अंदर, यानी कि अंदर हवस हो गई है। और बाहर कितना प्यारा मौसम है, तो इसलिए मैं थोड़ी देर के लिए बाहर आ गई हूँ, ठीक है। और अंदर सारी कैट्स वगैरह ये देखें। ओरियो क्या कर रही है? ओरियो अपने बच्चों को फीड पिला रही है और बाकी सारे शरारती कर रहे हैं। शैतानी कह रही हूँ, शरारतें कर रहे हैं, ठीक है। और ना मम्मा अंदर काम कर रही हैं और मम्मा भी मुझे पढ़ा भी रही थी और कह रही थी ये याद कर लेना तुम। तो हम साथ साथ याद करते हैं और फिर ऊपर छत पे भी चलते हैं, ठीक है। और ये देखिए छोटे बच्चे हमारे किस तरह खेल रहे हैं और बाहर ग्राउंड में मेरे ख्याल में कुछ लोग खेल रहे हैं। यहाँ से तो नहीं नज़र आ रहे, लेकिन खेल ही रहे होंगे, शायद नहीं भी खेल रहे हों। और वो देखें कुछ बच्चे वहाँ पे खेल रहे हैं, आपको जूम करके दिखाती हूँ। वो देखें नज़र आ रहा है आपको? वहाँ पे कुछ बच्चे जूम करके मैंने आपको दिखाए हैं। कुछ बच्चे वहाँ पे खेल कूद रहे हैं और मैं यहाँ पे बस खुआ ले रही हूँ ठंडी हवा, बड़ी मज़े की लग रही है। क्या हो गया भाई मोटा भाई, आपने आना है बाहर? नहीं स्कार स्कार। तो गाइस हम स्कार को पकड़ते हैं और इससे थोड़ी देर ज़रा बाइक टूर करवा के आते हैं, अपने साथ बाहर लेके जाते हैं इसे और थोड़ा सा सैर सूर कराए आते हैं। कैसा लग रहा है स्कार आपको बाहर आके? कैसा लग रहा है जान? आप पूछेंगे ये बर्थमार्क मेरा है, ये बर्थमार्क है, निशान नहीं है, ठीक है। ये मेरा बचपन का है बर्थमार्क। ओह माय गॉडनेस, मारने लग गई है ये तो। किकी क्या कर रही हो आप? देख रही हो सबको देख रही हो आप तो बहुत अच्छी बच्ची हो आपकी जान। कैसे हमारे साथ बाहर आके बैठ गई है, लेकिन अभी अंदर जा रही है अपनी मर्जी से। ये देखें अंदर चली गई है। और ये फुल मस्त है भाई, दूध पिलाने में, फीड करवाने में अपने बच्चों को। और मुझे इतना प्यारा मौसम लग रहा है ना बाहर का, मैं आपको बता नहीं सकती। कुछ बच्चे साइकिलिंग कर रहे हैं, वो देखें। कितनी दूर पास लेके जाते हैं और साइकिलिंग कर रहे हैं। और उधर कुछ मेरे ख्याल में खेल रहे हैं, ये देखें उधर खेल रहे हैं, उधर बैठ गए हैं, अब खेल नहीं रहे। और यहाँ पे बस मैं खड़ी हुई देखती हूँ बच्चों के साथ। तो दुआ चढ़ रही है माशाल्लाह से। वो देखें बच्चे कुछ खेल रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं। और बिल्लियाँ देखें, ओह माय गॉड, ये क्या किया है मोटा भाई आपने? मोटा भाई ने तो जम मार दी भाई। और ये सब अपनी मस्तियों में लगे हुए हैं भाई, फुल मस्ती कर रहे हैं। वो कह रहे हैं हमें मौसम से कोई लेना देना नहीं है। कुछ बच्चे यहाँ पे ट्यूशन वगैरह पढ़ के आ रहे हैं, वो देखें जैसे कि, तो अपनी टेक्निक से आ रहे हैं। और
बस मैं खड़ी हुई हूँ और फिर हम भी अंदर चलते हैं, पढ़ाई करते हैं, फिर दूसरे ट्यूशन चलते हैं। इतना प्यारा मौसम हो रहा है, ट्यूशन जाने को दिल नहीं कर रहा है, लेकिन पढ़ाई तो भाई साथ साथ करनी है ना, बहुत ज़रूरी है। तो लेट्स गो, अंदर चलते हैं। बस हम भी अंदर चलते हैं और हल्की हल्की बारिश होने लगी है। अरूज को लेने चलते हैं, मम्मा को कहते हैं अरूज को लें साइमा और मैं जाके। मम्मा जी बंद करना ये साइमा, दरवाजा बंद करो। मम्मा से जाके मिलते हैं और मम्मा को कहते हैं कि हम अरूज को लें और कैट्स वगैरह अपने फुल माहौल में हैं, ठीक है। हम यहाँ मम्मा के रूम में से जाते हैं, मम्मा से बात करते हैं। देखिए गाइस हमारे घर में कितनी वेंटिलेशन है कि हवा आ रही है तेज़ तेज़, जन्नत की हवा लग रही है। और शिप्पू के काम चेक करें गाइस, ये देखें। क्या भाई तुम्हें सब लेने आते हैं इसलिए। ओ इधर आओ शिप्पू, नो बेबी यार नो। क्या कर रहे हो यार शिप्पू आप, अपनी मस्तियों में गुम को। देखिए कहाँ चला गया गाइस, इसके काम ही नहीं ख़त्म होते हैं। कहाँ छुपने चला गया है वो, अब खुद ही निकल के आएगा शिप्पू। और इधर ये हमारे परिंदे दोनों, ठीक है। और मम्मा हम अरूज को ले आए जाके। नो बेटा, अब आज उसका लॉन्ग टेस्ट है, साइंस की फुल कॉपी टेस्ट है। हो गया होगा, पूछ लेते हैं टीचर से। शिप्पू अभी भी ऊपर है गाइस, ये देखें इसके काम। और ये नीचे प्यारे प्यारे मेरे प्रिंसे पॉट्स कबूतर। आ जाओ यार आ जाओ भाई, बस इसको हम कर देते हैं लॉक। शिप्पू पिप्पू आ जाओ यार, ना तंग किया करो आप पिप्पू, आप ना तंग किया करो, ना छुपा करो भाई, ना छुपा करो, आ जाओ। अपनी मर्जी से आएगा वो, किसी की बात नहीं सुनता गाइस। और मेरी आइज़ में ना चला गया, बाहर हवा बहुत तेज चल रही है, बहुत प्यारी हवा चल रही है। मेरे ख्याल में मैं ताइमा की तरफ लौटूंगी वाकई। क्यों? मेरा दिल कर रहा है यार, इतनी प्यारी हवा चल रही है ना बाहर। छत पे चले जाए मम्मा हम, मैं मोटा भाई वगैरह छत पे चले जाए। हाँ सबको ले जाओ, चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मोटा भाई है कि ये ले आए शिप्पू वगैरह को, सिम्बा वगैरह को, अब हम ऊपर जाते हैं और जाके लॉक खोलते हैं, ठीक है। ओह माय गॉड, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मोटा भाई तो भाग गया। सिगार क्या हुआ जेलो बेबी आपको? What happened? क्या हुआ? इमारत पे छोटी-छोटी बारिश आ रही है। हाँ प्यारा लग रहा है गाइस, बहुत प्यारा लग रहा है माशाल्लाह से। और ये देखिए गाइस, मैं आपको एक और चीज़ दिखाती हूँ। वो देखिए हमारा स्कूल नज़र आ रहा है वहाँ से, यहाँ से ये रहा हमारा स्कूल, चेक करें। और माशाल्लाह से कितना प्यारा व्यू आ रहा है माशाल्लाह से। ये देखिए पीछे सारा, और हम दोनों बस यहीं पे हैं। ये देखिए घबरा रही है, क्या है बेबी आपको? नो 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 नो, आप पास आ जाओ, आप ऐसे रहो, आपके पास ऐसे, ठीक है, ऐसे ले लो। हम बाहर का व्यू दिखाते पीछे का, दिखा दे। ओके आप इधर बैठो, आप पीछे का व्यू दिखा दे सारा। ये देखें गाइस कितना प्यारा व्यू आ रहा है पीछे, हरियाली हरियाली है पीछे। इसलिए किसी मुल्क जाने को दिल नहीं करता क्योंकि इधर ज़्यादा हरियाली है पाकिस्तान में। मेरे मुन्ने आ गए छोटे छोटे, मेरे मुन्नू बेटा, चुन्नू बेटा क्या कर रहे हो आप? मुन्नू चुन्नू भी आ गए हैं गाइस ऊपर, वो देखिए परेशान हो गए हैं भाई। और यो भी आ गई है इनकी मम्मा, वो सिकार उधर बैठ गई है, ये इधर बैठ गए हैं, और ये दो मुन्नू चुन्नू इधर बैठ गए हैं आपके साथ। और ये साइकिल मेरी ठीक होने देनी है मैंने, ताकि पापा से ठीक करवाएं और फिर मैं ये चलाऊं। और ओरियो फुल डर रही है, क्या हुआ है बेटा यार? ओरियो अपी बेटा अपी।
ओरियो ना ऐसे ना कल बेटा बेटा कह रही है ओरियो ओए नो। वही देखिए कहाँ जाती है, देखते हैं। वो देखिए बच्चों के साथ जा रही है, बच्चे भी पीछे पीछे जा रहे हैं, लाइन में जा रहे हैं बच्चे भी गाइस। ये देखें चिट्टू तू कहाँ जा रहा है, तू इधर ही ले, ठीक है उन दोनों को जाने दो। ये देखिए जूम करके दिखाती हूँ। ये देखें गाइस, ये देखिए कैसे दोनों गए हैं वहाँ पे। ये शिप्पू पिप्पू भी आ गया है। शिप्पू का कर रहे हो बेबी सिम्बा। ओए होए गुस्सा चढ़ गया भाई। वो देखे सुकार ने तुझे जब एक लगा दी ना तू ठीक हो जाएगा बेटा, तू ठीक हो जा। ये ठीक ही नहीं होता। शिप्पू का बच्चा नीचे है। और ये देखे माशाल्लाह से कितनी प्यारी लग, छुप के बैठ गया था घास के अंदर। और वो देखे ओए होए शिप्पू का बच्चा। और शिप्पू देखे, शिप्पू के तो भाई मुँह ही कुछ हो रहा है, किसी को मुँह ही नहीं लगाता, वो इग्नोर करता है, कहता है भाई मुझसे दूर रहो। और बाकी सारे मेरे बेचारे बच्चे मासूम से बच्चे हैं, जैसे कि ये देखें, कैसे एक दूसरे को जप्पी डाल के लेटे हुए हैं भाई। वाह भाई इनकी तो क्या ही बात है। वो देखिए अपनी मम्मा के पीछे भाग गए हैं सब, मम्मा को पकड़ेंगे अब जाके। क्या पता नहीं क्या कर रहे हैं भाई, खेल कूद रहे हैं छत पे, एंजॉय कर रहे हैं। और मेरी आँख में कुछ चला गया। और हमारे सामने वालों ने सोलर लगवाया, वो देखें गाइस। हम लोग भी 2-3 दिन के अंदर हम भी सोलर लगवाने लगे हैं। पापा ने कहा था, मैंने कहा ठीक है पापा आप लगवा लें क्या। और ऊपर से मैं आपको ये सारा दिखाती हूँ व्यू अपनी गली का। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितना प्यारा व्यू आ रहा है गली का, आ रहा है ना। और बाहर से तो औसम लग रहा है यार, ऊपर से तो। और ऊपर देखे माशाल्लाह से आसमान पे कितने बादल आए हुए हैं बारिश के लिए। अब पता नहीं बारिश हो भी कि नहीं, ये नहीं मुझे पता। लेकिन शिप्पू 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 का कर ले हो भैया आप, कू गुस्सा कर ले हो, कू गुस्सा, इतना गुस्सा। तो गाइस ऊपर कोई बैग पड़ा हुआ था, उसके साथ ये लड़ रहा है, इसे गुस्सा चढ़ा हुआ है फुल ऑन। भाई ठीक है तुम गुस्सा कर लो भाई, ओके भाई। तुमसे तो किसी ने बात ही नहीं करनी है भाई, तुम तो बात ही नहीं करते हो। और शिकार देखे भाई किधर बैठी हुई है मेरी जान, मेरे दिल का टोटा छुप गए। क्या हुआ शिकार आपको भी देखिए गाइस किस तरह बैठ गई है। ये इससे बड़ी शरारती कोई है नहीं, ये जितनी शरारती करते हैं ना। और सिम्बा इतना से शरारती कोई है ही नहीं। और यो सिम्बा क्या कर रहे हो आप लोग, बारिश हो गई है, चले नीचे। ओके आ जाए। शिप्पू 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 आजो चले नीचे। ये देखिए और ये कैसी आई है। मम्मा तेज बारिश हो गई है, हमें दिखा ले इधर से। हो गई है स्टार्ट, जल्दी करें जल्दी मेरे बच्चे छोटे मोटे। शिकार को देखिए किधर बैठी है गाइस। और सिम्बा के तो स्टाइल ही चेक करें, इन दोनों को नहीं लगती सर्दी और पानी से डर। ये लोग बड़ी चीज़ें हैं, एक ये चीज़ है और एक वो चीज़ है, इन दोनों के काम ही नहीं ख़त्म होते हैं। बैठ गई ऐसे उतारते हैं नीचे, बेटा नीचे उतरो, जाना है नीचे, आप बीमार हो जाएंगी, चलें नीचे। ये अब उससे पंगे लेने गई है फुल ऑन। वो देखें इन दोनों की लड़ाई अब चेक कीजिएगा। लड़ाई तो नहीं, वैसे प्यार ही करते हैं। ये देखें सिम्बा नहीं हाथ लगाने देता। शिप्पू ना करो यार, शिप्पू ना करो। छोटा सिम्बा भी वही वहीं पे होगा। हाँ वो ऊपर ही था, अभी इधर ही होगा। वही इन दोनों की गाइस लड़ाई चेक करे। शिप्पू पता कहाँ है, शिप्पू छोटा नीचे चला गया है। वो देखिए शिप्पू भी क्या काम, घास खाने तो मैं हर जगह चला जाता हूँ, फिर मैंने उल्टियाँ करनी होती है, हाथ पे मेरे कांटे लगा दिए हैं। आते हो यार, बेबी आओ, क्या हुआ है आपको, आप इतने गुस्से में क्यों रहती हो हर वक्त गुस्सा अच्छा नहीं होता। चले नीचे, गो जाएं आप, चलें। मैं उस बादशाह को लेके आई जाऊँ। ये सिम्बा बड़ा तंग करता है गाइस, बात ही नहीं सुनता है।
ओहो गुस्सा चेक करें गाइस इसका, फुल गुस्सा चेक करें इसका। ओए होए स्टाइल चेक करें गाइस इसके। स्टाइल तो बड़े हैं हमारे, हम तो भाई सेठ हैं, इस घर के पूरे मालिक ही हैं हमें ज़रूरत है कोई जो आएगा। किसी की इतनी हिम्मत, चाहे वो कोई भी हो, स्वाय मम्मा से ये प्यार करवा देते हैं, मम्मा को कह भी देते हैं कि मुझे भाई ले जाओ, लेकिन हमसे कभी भी नहीं करवाएगा, कहेगा भाई मुझे ना पकड़ो, मुझे टच भी ना करो, मुझे गुस्सा चढ़ता है। भाई ठीक है भाई, तुम तो अपनी मर्जी में ही रहो, मज़े में रहो तुम बारिश में भीगो चाहे जो मर्जी हो, मैं तुमसे बात नहीं करूँगी अंदर के बाद से, आज हूँ, क्योंकि तुम मेरी बात नहीं मानते हो। सब नीचे चले गए हैं। शिकार को देखिए कहाँ पे आके मज़े मिलते हैं। इन्हें पकड़ना ना बहुत मुश्किल हो जाता है गाइस, इन्हें पकड़ना ऐसी बात है जैसे कोई स्वाब का काम है। ओह माय गॉड, इसने काट लिया आना था गाइस, अभी मुझे काट लेना था। चले नीचे शिकार, चलो नीचे। ये देखें गाइस, इसने अभी ना मेरे हाथ पे बाइट कर ली थी। हाय मेरी जान बची है, हाय अल्लाह, मुझे दिल धक धक हो रहा है मेरा गाइस। हाय मैंने किस तरह अपने आप को बचाया है। मेरी जान, क्या होता है तुम्हें जानू मेरा जिज्जू। लेकिन नीचे चलो नीचे। ये देखिए क्या कर रही है, इसके काम चेक करें आप। एक वो जो राजा साहिब है, मेरी बात ही नहीं सुनते हैं। लोगों की आवाज़ों से डर नहीं लगता, लेकिन मुझे डर लगता है, मेरा दिल धक धक हो रहा है। और मैं कह रही हूँ नीचे चले, और ये लोग मेरी बात ही नहीं सुन रहे हैं गाइस। इन्हें अपनी किया कि हम क्यों जाए नीचे, हम मज़ा करने आए हैं, ऊपर एंजॉय करने आए हैं, हम तो खेलने आए हैं। आज मैंने इनके साथ टाइम स्पेंड करना था थोड़ा बहुत, लेकिन ये तो बात ही नहीं सुनते हैं भाई, ये तो अपनी चलाते हैं। ये देखें उसके काम चेक करें। शिपू क्या हुआ है बेटा, यहाँ पे कोई भी नहीं है जो तुम इतना कर रहे हो यार। यहाँ पे कौन बैठा है, उसे पकड़ लूँ जल्दी से। ओए ला, इतना गुस्सा, से बड़ा डरती हूँ, ये कहीं बाइट ना कर ले, मुझे बाइट से बड़ी डर लगते हैं। तो बस साइमा को बुलाते हैं और नीचे चलते हैं इन्हें लेके। साइमा चलो भाई, चले भाई। शिपू को ऊपर आने देते हैं गाइस। मैं ऐसे नीचे ले आई हूँ, पागल हो जाती है, ठीक है, उसे नहीं किसी का पता होता। और ये जो शिपू का बच्चा है, हम ऊपर ढूंढ के मर गए हैं, और ये हमें मिला ही नहीं है। और अब ये नीचे आ गया, सुकून से बैठा हुआ है। और इन लोगों ने मुझे सांस चढ़ा दी। हम पानी पी लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल पहले, ठीक है, निकालते हैं फिर से और पानी पीते हैं। ओह माय गॉड नेस्टी, ये तो बर्फ़ जमी हुई है भाई, इसमें भी बर्फ़ जमी हुई है, ये भी बर्फ़ जमी हुई है। कौन सा ठंडा पानी है जो हम पिए, जिसमें बर्फ़ नहीं जमी हुई। फाइनली हमें ये पानी मिल गया और अब हम पानी पीते हैं, ठीक है। और साथ साथ शिकार काम नहीं, शिकार के पंगे चेक करें गाइस, हर किसी से इसने पंगे लेने हो। तब वो फुल ऑन कह रहा है कि भाई मैंने तो झाड़ू के साथ सफाई करनी है, मुझे सफाई करने दो साथ। अब देखिए किधर चला गया शिकार, मम्मा से झाड़ू पकड़ी हुई थी पहले, अब गुम हो गया। वो कह रहा है भाई मेरा ब्लॉग ना बनाना, वरना मैंने कोई काम नहीं करने घर के। साफ सी बात है। मैंने कहा ठीक है बेटा, तू रुक जा, तू मेरे ब्लॉग में क्यों आता है, तुझे मैं बताता हूँ। अब देखिए उसे पंगे लेने जा रहे हैं। और मोटा भाई के तो अपनी ही स्वैग है भाई, मोटा भाई ना ऊपर जाता है ना कुछ, इस तरह साथ ले रहे हैं ये लोग, ठीक है। मम्मा इन्हें भी पानी दे दें। सिम्बा भाई बात ही सुन रहा है, इतना अग्रेसिव हो गया, बात ही सुन रहा। उधर भी नहीं गया, उधर तुम्हें मेरी बात सुन लो। देखिए मम्मा मुझे ऐसी कहती जा रही है, आपके सामने अग्रेसिव था इतना, मैं कैसे पकड़ती, मुझे तो डर लगता है कि वो मुझे बाइट ना कर ले। आगे मुझे इसने बाइट किया, शिकार की बच्ची ने, इसने मुझे बाइट कर दी है। आप नीचे ना आते, आप नहीं वो ऊपर ही है बैठा हुआ है। और ये देखिए फुल ऑन मज़े में है भाई सब यहाँ पे,
और इसको अपने खेलने की पड़ी हुई है और पानी मेरे हाथ में है और अभी तक मैंने पानी पिया नहीं है। इसे खोलते हैं, ओपन करते हैं और पीते हैं। लेट्स गो। ये ओपन किया और पानी पीते हैं। बिस्मिल्लाह। ले आओ, ले आओ। तो गाइस फुल ऑन मैंने पानी पी लिया है और सिम्बा को बस लेकर आओ। अब इन्हें देखते हैं, इनके साथ खेलते हैं, कूदते हैं, एंजॉय करते हैं। ठीक है, सिम्बा कहाँ है? अब सिम्बा को ढूंढने चलते हैं गाइस ऊपर। सिम्बा ऊपर ही है लेकिन, और इसने झूठ बोला ना तो सहमा की मेरे से पिटाई होगी क्योंकि इतनी सीढ़ियाँ चढ़ के इजी बात नहीं है जाना। सहमा ले आया यार सिम्बा को, नहीं है। मुझे गुस्सा ना चढ़ा। सिम्बा तो नहीं है, सिम्बा तो नहीं है, मम्मा मेरी पिटाई करेंगी तेरी वजह से। सिम्बा तो नहीं है, सिम्बा तो नहीं है, शिपू, सिम्बा तो नहीं है। शिपू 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 बेटा ना बेटा ना पूरा पकड़ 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 उसे जाके गाइस वो देखिए कहाँ चढ़ा हुआ है। साथ वाली घर चला गया वो देखिए। जल्दी जाओ जल्दी जाओ जल्दी जाओ, वो तर जाएगा साइमा। भाग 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 भाग। वो देखिए गाइस इसके काम चेक करें। इसे मैं 2 मिनट छोड़ के आई हूँ ऊपर, नीचे आई हूँ पानी लेने। काम चेक करें। साइमा पकड़ लो, उसे चढ़ना नहीं आता यार, पकड़ लो उसे। आ जाएगा जान। जान क्या करते हो यार आप? जल्दी पकड़ो पकड़ो उसे जाके, तेज़ हो गई है बारिश। जल्दी जाओ, जल्दी करो जल्दी। तो गाइस देखिए कितनी तेज़ हो गई है बारिश, आप लोगों को नज़र तो आ ही रही होगी। मौसम प्यारा है लेकिन बारिश बहुत तेज़ हो गई है। और शिप्पू के काम चेक करें किस तरह आ रहे हैं साथ साथ। आ जाओ बेबी, आ जाओ। कम हियर आ जाओ। ओहो अंदर भी आ गया हूँ मैं तो पूरा बाप हूँ। देखिए हम नीचे जा रहे हैं ना, जा रहे हैं, पकड़ो। वो देखिए गाइस नीचे चला गया। ये तक तरकीब होती है ऐसे भगाने की नीचे, ताकि नीचे चला जाए और कहीं छुपे ना। ठीक है, तंग ना करें हम। फीड खा रहे हैं सब। देखे कहाँ थे, और अब ये देखे माशाल्लाह से सब फीड खा रहे हैं, वो भी खा रही है। और स्कार की आंखें तो देखे माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। हमारे घर एक से एक हीरा पैदा हुआ है। और ये देखे मेरे बच्चे छोटे छोटे, शिप्पू और शिप्पू का बेटा और स्कार की बहना सिस्टर साथ तो काफ़ी टाइम स्पेंड कर लिया है। मेरी कैट्स वगैरह अब सब लेट गए हैं, स्कूल से लेटे हुए हैं। तो अब हम अंदर चलते हैं, थोड़ी सी स्टडी वगैरह कर लेते हैं, वरना मम्मा कहेंगी कि पिंकी जो मैंने तुम्हें काम किया था वो क्यों नहीं याद किया। तो वो काम कर लेते हैं और फिर चलते हैं अंदर। मैं आपको दिखाती हूँ मैं कौन से सब्जेक्ट पढ़ रही हूँ। मैं पढ़ रही हूँ फिज़िक्स। ये देखें मैं फिज़िक्स पढ़ रही हूँ, ठीक है। उसका 3 चैप्टर है और अभी याद कर रही हूँ। और ये देखें माशाल्लाह से कितना प्यारा व्यू है ड्राइंग रूम का, और देखिए अंदर से व्यू कितना प्यारा आता है। और अब मैं पढ़ने लगी हूँ तो मैं आपको थोड़ी देर बाद मिलती हूँ। मैं अपनी कर रही थी यहाँ पे स्टडी, ये देखें, ठीक है। डेफिनेशंस वगैरह याद कर रही थी क्योंकि जो मुझे ट्यूशन से मिली है, ठीक है, वो मैंने याद करके लिखनी है, मम्मा को लिख के भी दिखानी है और सुनानी भी है। तो स्काई किधर हो आप? स्काई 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 बेटा आप कहाँ हो? स्काई, बस ये देखिए स्काई स्काई स्काई। ये क्या कर रही थी आप? गंदू आजी, गंदू आप की। हमारा प्यार पता है कैसे होता है गाइस? जैसे ऐसे होता है ना पाल, अब ऐसे करती है ना पाल। देखिए भागेगी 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 उस तरफ आएगी। शिकाल शिकाल पपी दे दो, आपी को जल्दी से आओ, जल्दी से। मैं
छोटी मोटी थोड़ी सी चटपटा चीज़ें मंगवाई हैं, ठीक है। बूम बूम मंगवाया है क्योंकि ये बहुत स्पाइसी और बहुत मज़े का होता है, और जिसका पापड़ मंगवाया और एक बबल मंगवा लिया, ताकि हम स्टडी तो कर रहे हैं लेकिन साथ साथ एंजॉय भी करें ना, साथ साथ खापा टापा भी करें। तो हम इसे ओपन करते हैं, ओपन इट, और साथ साथ स्टडी करते हैं, और साथ साथ हो गया भाई ओपन। मज़ेदार ना, मज़े का मज़ा ही आ गया है, चीज़ें नाम नाम। अरे घर में पहनने का ये मज़ा आता है गाइस। एक दिन मैं रखूँगी, चैलेंज रखूँगी, लेकिन वो अभी बताऊँगी नहीं आप लोगों को। बहुत मज़े का चैलेंज आने वाला है आप लोगों के लिए, तो तीन रेडी रहिएगा। शिबू हम शिबू को देखते हैं ये खाता है कि नहीं। मेरे ख्याल में नहीं खाएंगे, ये खाते नहीं हैं। शिबू इग्नोर करके चला गया गाइस, मुझे इग्नोर करके चला गया। इग्नोर हिम। ज़ुबान चाटा है बस, कह रहा भाई मैं शेर हूँ, मैं ये लोकल चीज़ें नहीं खाता तुम लोगों की तरह। भाई मैं भी ब्रांड खाती हूँ, मैं लोकल नहीं खाती भाई। सिगार को देखिए, ओह माय गॉड मेरे पपर्स, नो प्लीज, नो नो मेरे पपर्स। सिगार मुझे ना छोड़ के जाओ। हाँ वो छोड़ गई। चलो हम अपने पपर्स खा लेते इतने जल्दी जल्दी में, फिर हम बबल्स वगैरह खाते हैं। फाइनली हमारा पापड़ ख़त्म हो गया और अब हम खाने लगे हैं बबल। तो हम इस बबल को खोलते हैं और फटाफट मुंह में डालते हैं। ओपन इट, ओपन इट, ओपन इट। इस बबल की हालत क्या बना दी है सहमा की बच्ची ने। उसे भेजा था चीज़ लेने, क्योंकि मैं ज़्यादातर बाहर नहीं जाती, बहुत कम जाती हूँ बाहर, तो इसलिए। और अरूज को अभी लेने नहीं जाना क्योंकि मम्मा कह रही है उसका आज फुल कॉपी का टेस्ट है। उसकी चीज़ें कह रही है उसे छुट्टी मैंने जब तक नहीं करनी जब तक वो फुल दे नहीं देती। तो हमने कहा इट्स ओके यार, नहीं ले जाएंगे हम उसे। और सिम्बा के मज़े देखें आप, बस सिम्बा को देखें, सिम्बा किधर देखी जा रहा है। हालत देखे खोलते हुए क्या हो गई है, तो जल्दी से मुंह में डालते हैं। मज़ा आ गया बबल खा के तो। और मैं आपको चिप्पू को दिखाऊँ, चिप्पू क्या कर रहा है। वो शिकार को देख रहा है, फुल शैतानी मोड में है वो, देखें। गया भाई गया, ये देखें इसके काम में ही है, तो मैं किसी को पकड़ के फेंक ही लगा। ऐसी बात है शिपू, ऐसी बात है। और शिकार फुल ट्यून में बैठी हुई है और देख लिया कुछ खाने पीने के लिए मुझे मिल जाएगा और मैं खाऊंगी। और ओरियो अभी तक अपने बच्चों को फीड करा रही है। और हमारा सिम्बा भाई तो बड़ा शरीफ है भाई, ऐसी के शरीफ नहीं है, पूरा जानवर है, मजाक करिए। शिकारू उमर वो देखे वो देखे वो देखे वो देखे। मैं भी इसकी तरफ दौड़ने लगाती, इसके साथ मज़ा आता है यार। कहाँ आ गई है वो, जाओ जाओ परिंदों के इसमें जाओ। क्या हो गया इसको? मम्मा यहाँ पे हैंगिंग कर रही है टॉवल। वहाँ पे देखिए कितना प्यारी हवा आ रही है, जैसे कि आपको पता ही है। ये देखिए ना कितनी प्यारी हवा आ रही है। और अब हम चलते हैं, इससे पहले मम्मा से डांट पड़ेगी, तुमने काम नहीं क्यों याद नहीं किया। याद मैंने कर लिया है, बस याद करते हैं। और ये जो मैंने कचरा फैलाया है इसे डस्टबिन में फेंक के आते हैं। लेट्स गो। जूते पहनते हैं, डस्टबिन में से फेंकते हैं, ठश। और साइमा का शुक्रिया अदा करते हैं। हमारा बहुत बहुत थैंक यू, तुमने मुझे ला दिया, ठीक है चीज़ें। और अभी मेरा दिखा रहा है फैन,
हल्का हल्का ईमान चिरा दो। शिकार कहाँ है? शिकार को भी तो मैं पीछे छोड़ के गई थी। शिकार, शिकार, ओए होए गाइस वो देखिए। हाँ शिकार, वो देखिए फुल ट्यून में खेल रही है, कूद रही है, उसे कुछ नहीं होश है कि क्या हो रहा है क्या नहीं। नीचे बर्ड्स उससे डाल रहे हैं, लेकिन ये बर्ड्स को कुछ नहीं कहती और इन्हें कूदने दो उनके साथ। ये उतर रही है, ये पता नहीं क्या कर रही है, देख रही है गाइस। ये देखिए इसके काम चेक किया करें बस आप, काम ऐसे ही है इसके। कहीं से ऊपर मिल जाए मैं अंदर घुस जाऊँ। सबर कर जा तू, अरे सबर कर जाओ, शबर स्ट्रेट ट्यून रहिएगा। आपको एक बहुत अच्छा चैलेंज मिलने वाला है हमारा, मेरा, अरुज का, हजवा का और मेरी कज़न का। वो आएगी अगले संडे वाले दिन आएगी, आज संडे को आएगी, आज सैटरडे को। जब भी आएगी तो हम उसके साथ चैलेंज करेंगे और फिर मैं आपको भेजूंगी। तो आपको मैच में यार बताया करें कि कौन कौन से चैलेंज करें या क्या करें, क्या ब्लॉग बनाएं, किसके ऊपर वीडियो बनाएं, ठीक है। तो आप मुझे साथ साथ बताया करें ताकि मैं आप लोगों को भेजा करूँ यार, देखा करें आप लोग। और मैं दिखा रहा मैं TV ऑन कर लूँ, ये अब मेरा सब्सक्राइब तो करते हैं, मेरी शहजादे है यार, मेरी फैमिली इरफानिया फैमिली शहजादी है, तो सब्सक्राइब भी किया करें गाइस, और लोगों से भी करवाया करें, आगे से आके शेयर किया करें मेरे ब्लॉग्स। तो हमारा TV ऑन हो गया, अब हम थोड़ी देर TV देखते हैं, तो फिर हम उसके बाद मिलते हैं आपको। ओके मैंने काम कर लिया है और मम्मा भी बहुत हैप्पी हैं। ये देखें मुझे खुद मिला है, गुड, सारा सही काम किया है मैंने, ठीक है। थोड़ी बहुत मिस्टेक हुई है यहाँ पे, बस मिस्टेक हुई है तो इसलिए, बाकी सारा मेरा सही काम है। और अब मैं थोड़ी देर रेस्ट करूँगी। रूट भी वैसे आ चुकी है और रूट से मैं आप लोगों को मिलवाती हूँ। बस मैं थोड़ी देर रेस्ट करूँगी क्योंकि मेरे अंदर अब हिम्मत नहीं है, जी कर रहा है मैं स्लीपिंग मोड का जी कर रहा है। अरुज हाय करो गाइस को। आ गई हो, टेस्ट कैसा हुआ है? अच्छा, बहुत अच्छा हुआ है कि बस अच्छा ही हुआ है? बहुत अच्छा हुआ है। और मोटा भाई देखिए मेरी जान कैसे सोया हुआ है, इसे भी मेरा दिल कर रहा है मैं अपने रूम में लेके जाऊँ उसके साथ। ये इतनी नींद आ रही है लेकिन पहले एक चीज़ खा लेते हैं, आलू बुखारा, क्योंकि यार आलू बुखारा तो बंदे को खाना ही चाहिए ना। तो बस आलू बुखारा खा लेते हैं, ले लिया आलू बुखारा बस एक, और फिर मैं वो खाती हूँ। मतलब फ्राइज बन रहे हैं। केले खाओगी? केले खाएगी? तो गाइस आ गई, आपको दिखाती है। मैं तो थोड़ी देर स्लीपिंग करने लगी हूँ और फिर मैं आपसे उठ के मिलती हूँ। गाइस आहा क्या मज़े के चिप्स हैं ईमान, आहा क्या मज़े के चिप्स हैं खाने। गाइस मैंने बोले तो गाइस तो सही हुई थी, गलती हो गई गाइस। अब मैं आपको खा के मिलती हूँ, दिखाती हूँ खा के कैसे। बन गई हूँ आग में, दिखाओ गाइस देखो, दिखाओ गाइस देखो आप ये मोटा भाई और मोटे भाई के साथ मैं बन गई हूँ बिल्ली। और मैं बिल्ली बन गई हूँ। सब मेरे नीचे है, मैं बादशाह हूँ इस घर की। ये हुर्रे, हिप हिप हुर्रे। और ये यहाँ पे अभी भी फीड करवा रही है भाई बच्चों की, इसे और कोई काम नहीं है। और साइमा और अरूज बाहर चले गए हैं और देखिए माशाल्लाह से कितना प्यारा प्रिटी मौसम हो गया है। और साथ अमेजिंग मेरी मम्मा की वैसे क्या ही बात है, पकोड़े चिप्स हर चीज़ बना लिया है। चिप्स तो हमने खा चुके हैं लेकिन अब मम्मा पकोड़े बना रही है, तो मैंने कहा मम्मा जल्दी से गैस को आप रेडी कर दे। इतने हम ज़रा सा ताईमा वगैरह की तरफ चलते हैं। तो लेकिन यहाँ पे तो अभी मेरे शिपू वगैरह सब बैठे हुए हैं, तो मैं इनके साथ कैट बन गई थी। तो ये देखें क्या कर रही हैं दोनों। ये देखिए हमारे यहाँ पे हमने कुछ प्लांट्स रखे थे क्योंकि स्कूल की छुट्टी होती थी, वो सामने रहमान स्कूल है
तो स्कूल की छुट्टी होती थी तो वो हमारे ना यहाँ पे प्लांट्स टूट गए, तोड़ दिए बच्चों ने गिरा के ना, तो इसलिए अब और ला के रखेंगे। पापा ने कहा था हम और ज़्यादा ले आएंगे प्लांट्स और फिर अपने माशाल्लाह से अपने घर के बाहर हम प्लांट्स रखेंगे, ठीक है। इस तरफ भी रखे हुए हैं कुछ, ये देखें इस तरह, और कुछ इस तरह भी। और सिम्बा देखें, सिम्बा की बस ये हरकतें ना मुझे बहुत बुरी लगती है, मुझे बहुत गुस्सा चढ़ता है ऐसे बच्चों पे जो बात नहीं मानते अपनी आप की। तो मैं आपको दिखा रही थी, जैसे ये देखें हमने साइड पे भी प्लांट्स पौधे लगाए हुए हैं, ये देखें। मैं आपको अपने पूरे घर का भी व्यू दिखाती हूँ सारा, ये देखें प्लांट्स वगैरह सब लगाए हुए हैं। तो मैं अब अपने पूरे घर का आपको बाहर से व्यू देती हूँ, तो आप someone I could call the one. You gon' be my only. I can see that you were watching. I'ma make you fall in love. Just step back. चला से ये देखें कितनी तेज़ बारिश हो गई है और गली में कुछ नहीं है, थोड़े बहुत बच्चे खेल रहे हैं। और ये देखें माशाल्लाह से अब तो व्यू और ज़्यादा प्यारा लगेगा। मेरा घर है ही बड़ा। सिम्बा को देखें, वो कह रहे हैं मैं कैसे निकलूँ इधर से यार, मुझे कोई रास्ता बताए, कोई आइडिया आए दिमाग के अंदर, कोई आइडिया बैठे तो फिर मैं निकलूँगा, ऐसे मैं नहीं निकल सकता। और तेज़ बारिश हो गई है और इन लोगों का खेलना ख़त्म ही नहीं हो रहा है। भाई अंदर आ जाओ बदतमीज़ो, अंदर आ जाओ, रोज सारी गीली हो जाओगी। क्या है तुम्हें, क्या है तुम्हें, क्या है तुम्हें। चलो मैंने तो नहाना नहीं है, ऐसे ही नहा दो, नहा लो अब, जाओ खड़ी रहो बाहर। अब मैं दरवाज़ा बंद कर, मैंने अभी डोर नहीं बंद किया, ठीक है। रूज तो नहा रही है लेकिन फिर भी, लेकिन तेज़ बारिश हो रही है। रूज अंदर आ जाएं, रूज कम हियर यार, बीमार हो जाओगी, बुखार चढ़ जाएगा। नहाने दे इसे, चलो ठीक है नहा लो, मैं तो बंद करने लगी। पाइप दो। क्यों पाइप दो? मम्मा ने पाइप तो दो। पाइप पूछ नहीं। तो गाइस अब फाइनली हमारे जो छोटे बच्चे हैं ना वो भी इसमें पोटी करने लग गए हैं जाके। ये देखें इनकी मम्मा ने इन्हें सिखा दिया कि यहाँ पे पोटी करनी है आपने, ओके। तो ये यहाँ पे पोटी करने लग गए हैं। तो बस और सिकार देखिए किस तरह पानी पी रही है। सिकार बेटा आपको प्यास लगी? सिकार तो पानी पी रही है फुल मज़े में, ठीक है, यूँ करके। और उधर छोटा किड्स खेल रहे हैं, छोटे छोटे किड्स। एक मोटा भाई से पंगे ले रहा है और साथ साथ खेल रहा है। क्या पंगे ले रहे हो आप? हैं पंगे लेने ज़्यादा नहीं आते आपको, तुम पंगे ली जाओ। और एक यहाँ पे बैठा हुआ है मज़े से बारिश इंजॉय कर रहा है गेट पे बैठ के, और मैं यहाँ पे कुंडी लगाने लगी। गाइस हमारा ये वाला लॉक ख़राब हो गया है तो इसलिए कुंडी लगानी पड़ रही है। तो मैंने कुंडी वगैरह लगा दी है और मैं अंदर आ गई हूँ और कुछ बाहर नहा रही है और मैं थक गई हूँ यार। मेरे ना सोने का बहुत दिल चाह रहा है। मैं ऐसा कर रहा है AC चला लूँ, AC बंद किया था हमने, तो मेरा दिल कह रहा है AC लगा के सो जाऊँ। मम्मा से इजाज़त लेते हैं, अगर मम्मा इजाज़त देंगी तो। मम्मा AC चला ले प्लीज़ यार, प्लीज़ 2 मिनट सोने तो फिर उठ के बंद कर दूँगी, उठ के बंद कर दूँगी। मम्मा प्लीज़ ना, प्लीज़ आई रिक्वेस्ट यू यार, मम्मा प्लीज़ यार दे दो। ये क्या कर रही हो? पकौड़े नहीं बनाने हरी मिर्चों के? अच्छा बनाओ जल्दी। अच्छा इसके अंदर आपने ये मिलाया क्या है? सूखा धनिया और चाट मसाला बस, और कुछ लेमन, और लेमन से ही बनता है। बारिश तेज़? ठीक है भाई, बहुत तेज़ हो गई है बारिश और अरूज बाहर मज़े से नहा रही है। और भाई वगैरह फाइनली आ चुके हैं, जैसे मैं दिखा देती। कौन नहा ले? भाई नहा लो जाके, जाओ नहाओ। ये लोग आ गए हैं, लोग आ चुके हैं। और सिम्बा आज फिर बाहर निकल गया था, इसे पकड़ के लाए हैं हम। आज ही उनके घर चला गया था ऊपर, आंटी ने इसे पकड़ के हमें दिया है, कहती है अपना बिल्ला ले जाओ, बाद में ना हमें कहना। ये बड़ी चीज़ हो गया हमारा बिल्ला वाली चीज़ हो गया भाई, वही चीज़ हो गया बिल्ला हमारा, है ना भाई?
हम कोई चीज़ है बस मैं दरवाजा और सरकार को देखे भाई मेरी जान। चल सुपुर नॉन बारिश हो गई है और अरूज पागलों की तरह अभी तक ना आ रही है। अरूज अंदर आ जाओ यार, अंदर आके नहा लो या ऊपर छत पे जाके नहा लो, इधर क्यों ना आ रही हो। और वो देखिए कोई अपने बच्चे को लेके जा रहा है बारिश से बचा के, ऊपर देख रहा सिखा रखा है एक मोर आया। अंदर चलते हैं गाइस, नहीं हमने नहीं नहाना, ऐसे नहाने दे बस, ये एंजॉय करे भाई। हम तो अंदर ही जा रहे हैं। शिपू और ओरियो की फ्रेंडशिप चेक करो भाई, इनकी फ्रेंडशिप तो होने वाली है। चेक करें तो बस अब अंदर चलते हैं, थोड़ी देर लेटते हैं। हमें तो ऐसी की इजाज़त नहीं, जिंदगी भाई वगैरह नहीं चला दो, तो अंदर जाके लेटते हैं, सोते हैं, फिर मिलते हैं। सीरियल खा रहे हैं, सीरियल आज इनको दिया लगा दो दो फीट भी खा लेते हैं, सीरियल भी खा लेते हैं। छोटा भी आ गया इसमें, ये देखिए छोटे को चम्मच से खिलाना पड़ता है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। और सिम्बा देखिए भाग के बहुत दूर भाग गया। बस करो बड़ों को खाने का, इनको इतना ज़्यादा कि कोई हद नहीं होती। बच्चे ने खा खा के खत्म कर दिया था, फिर मैंने कहा बड़ों के लिए भी थोड़ा बहुत बनाया है, तो बड़े भी खा रहे। ये देखिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। इफ यू लाइक दिस वीडियो, लाइक सब्सक्राइब एनीथिंग, सब्सक्राइब करना लाजमी कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। टेक केयर। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।